Okay. So today our topic will be noun. What will be our topic? Noun. As I have taught sentence, and till now, I haven't faced any kind of question from my student. I have expected that someone will ask any kind of question, but it's a pleasant surprise for me that still none has asked any kind of question. And I will feel the same thing in the whole year, that no one is going to ask any kind of question. That's my subject, is without any kind of tension. No student will ask question. They do not want to take any kind of problem and tension from me. That's why they don't ask. Okay, you must ask. I always suggest you, as you are a student of mine, I always suggest you, wherever you find problem, must ask. I always try all my best to support you as much as I can. But if you will ask nothing, then it's not my problem, it's not my issue. Okay, let's see. So what I am going to teach today, our topic will be noun. What will be our topic? Noun. Today our topic will be noun. It's a very common topic, most of you have read during your childhood. During your childhood, most of you have read, but we will go something deep in that chapter, okay? Let's see. What is noun? If someone asks you what is noun, a noun is the name of, a noun is the name of any person, place, animal, or thing. Is that clear? Yes, sir. So if someone asks you what is a noun is the name of person, place, a noun is the name of any person, place, animal, or thing. What is a noun? A noun is the name of any person, place, animal, or thing. What is a noun? A noun is the name of any person, place, animal, or thing. Very simple, okay? A noun is the name of any person, place, animal, or thing. If someone asks you about kinds of noun, kinds of? Noun. Do you know kinds of noun? Five. So there are five kinds of noun. There are five kinds of noun. There are five kinds of noun. Will you name them? Yes. Proper, common, proper, abstract noun, proper noun, common noun, common noun, material, common noun, material, collective noun, yes, collective noun, noun, material noun, and abstract noun. Okay. And abstract noun. So how many kinds of noun are there? Five. There are also three kinds of noun. There are also three kinds of noun in which the proper will remain proper. The proper will remain proper. Common and collective became countable. Common and collective became countable. And material and material abstract became uncountable. Because we can't count it. We can't count it. Can we count material and abstract? No, we can never count material and abstract. We can just feel. We can't count. Common and collective, we can count it. Common and collective, we can count it. Because it has a number, and any number can be counted. Any number can be counted. In recent English grammar, there are two kinds of noun. That is concrete, and the last is abstract. And the last is? Abstract. So the first four. So the first? Four noun. First four noun. So the first four noun will be known as a concrete noun, and the last, yeah, concrete, and the last one abstract will remain abstract. Is that clear? Yes, sir. Remember once again, that first four will be known as a concrete, and the first and the last one is known as abstract. Means it will remain unchanged. Okay. Yes, sir. So if someone asks you how will you know concrete noun, that can be seen, that can be touched, that can be seen, that can be, that cannot be felt is known as abstract. That can be seen, इसको हम seen कर सकते हैं और touch कर सकते हैं. क्या कर सकते हैं बाबू? Seen कर सकते हैं, इसको touch कर सकते हैं. Even कि हम proper noun को seen कर सकते हैं कि नहीं? Seen कर सकते हैं, touch कर सकते हैं. Okay? ध्यान रखेंगे. Abstract इसको हम केवल क्या कर सकते हैं? Feel करेंगे. क्या करेंगे बाबू? Feel. So seen and touch will be known as a concrete. Concrete का मतलब जानते हैं ना? ये कैसा वाल है? Concrete वाल है. It is a concrete wall. Can we touch it? Yes, sir.
वी कैन रियली टच इट. सो हम जब इसको टच कर सकते हैं, इट इज नोन एज अ कॉन्क्रीट. इट इज नोन एज अ कॉन्क्रीट. क्लियर? एनी डाउट? ओके. सो देयर आर दीज फाइव काइंड्स ऑफ नाउन. लेट्स सी प्रॉपर नाउन एट फर्स्ट. लेट्स सी प्रॉपर नाउन एट फर्स्ट. डू यू नो प्रॉपर नाउन? डू यू नो प्रॉपर नाउन? यस सौम्या. वेरी गुड, वेरी गुड. A proper noun is the name of, is the name of any particular or special, particular or special person, place, animal or thing. Person, place, animal or thing. Person, place, animal or thing. Okay. I think you have no doubt, right? Yes. Thing. So a proper noun, when you add a word particular and special, when you add a word particular and special in the definition of noun, in the definition of noun, it became the definition of proper noun. Agar aap proper ya special mein se koi ek word noun ke definition mein add karenge to ye proper noun ban jayegi. So a proper noun is the name of particular or special in any particular or a special person, place, animal or thing. Okay. Let's see example. Will you give me some example of proper noun? Taj Mahal. Very good. Next. Red Fort. Next. Fuchs's Carrier. Okay, very good. Next. Fuchs's Carrier. Next. Burj Khalifa. Very good. Next. Charminar. Oh, very good. Next. Red Fort. Next. Okay, very good. Let's see here. Name of any person. Name of person. Name of any person. As you know, every person in this world, every person in this world has a particular name. Has it? Particular name. Her name is Soumya. Your name is Ayush. So you have a different name. Has you a same name? Similar name? No. You have a different name. So name of any person. Name of any person. It is known as a proper noun. Boy is a common noun, but name of boy? Proper. Girl is common noun, but name of girl? Proper. Mother is common noun, but name of mother? Proper. Father is common, but name of father? Uncle, aunt, everyone has a relative name. Ek relative name hai. Relative name is known as common. Relative kya ho jayegi? Common. But unka name kya hoga? Proper. Particular means proper. Okay. Name of any place. Name of any place. Name of any. As we know that there are seven continents, about 200 countries. In the same number there are capitals, there are also several states, there are also several districts, village, block, etc. So every country, every continent, every capital, every state, every district, every block and even village has a name. Has it? Yes. So it is known as a proper noun. It is known as a, such as India. India, it is a proper noun. No other country has a name of India. The capital of India is New Delhi. It is also a proper noun. Patna, it is proper noun. Bihar, it is proper noun. Maharashtra, it is a proper noun. Okay. Muzaffarpur, it is also a proper noun. Right. Name of any pet animal. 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 We know. बहुत सारे पेट का नाम तो फिर सेम हो ही जाता है, तो सेम वो भी प्रॉपर ही नाम. पेट का नाम क्या हो जाता है? सेम. यस यस. सपोज फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम लोग किसी डॉग को पालते हैं और कुत्ता पाल कर उसका नाम कुत्ता ही रख देते हैं, वैसे कुत्ता का काम कुत्ता है रख सकते हैं आप. ठीक है. अगर गधा पालेंगे तो उसका नाम गधा ही रखेंगे ना. गधा को पाल करके तो राजा मानसिंह तो रख नहीं सकते. गधा है उसको गधा रख दिया. हाँ, शेर है. अब कभी कभी उसका नाम, डॉग का नाम सिरू रख देते हैं. हाला और बात है कि वो भेरू हो, नाम सिरू रख देते हैं उसका. भेरू का मतलब किसी को दूसरे कुत्ते को देख करके भाग जाता है पहले, क्या है भागो यहाँ से लड़ना पड़ जाएगा ना. तो नेम ऑफ एनी पेट एनिमल, अगर हम किसी एनिमल को पेट बनाते हैं उसका नाम रखते हैं तो नाम रखेंगे तो प्रॉपर, नाम नहीं रखेंगे तो क्या हो जाएगी? कॉमन. जैसे हमने काऊ को पाला, हम लोग गाय को पालते हैं तो गाय का नाम नहीं रखते, तो क्या गाय प्रॉपर हो गई? नहीं. काऊ विल बी रिमेन कॉमन. अगर उसका नाम रख दे, धनिया कनिया जो भी नाम रख दे, क्या हो जाएगी? वो
वो प्रॉपर हो जाएगी. क्या हो जाएगी वो? सो नेम ऑफ एनी पेट एनिमल प्रॉपर नेम. नेम ऑफ एनी पेट एनिमल. अब देखिए इसमें कुछ और है. नेम ऑफ थिंग्स में क्या आ जाएंगे? नेम ऑफ एनी डेज. नेम ऑफ एनी डेज. नेम ऑफ एनी डेज और मंथ. डेज और हाउ मेनी डेज आर देयर? सेवन. सो एवरी सेवन डेज इज नोन एज अ प्रॉपर नाउन. संडे मंडे ट्यूजडे इट इज वेंसडे इट इज अ प्रॉपर नाउन. जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल इट इज ऑल्सो अ प्रॉपर नाउन. नेम ऑफ एनी लैंग्वेज नेम ऑफ एनी लैंग्वेज और लैंग्वेज रिलेटेड सब्जेक्ट और लैंग्वेज रिलेटेड सब्जेक्ट. नेम ऑफ एनी लैंग्वेज. अगर लैंग्वेज की बात करते हैं तो एवरी कंट्री हैज इट्स ओन लैंग्वेज. इवन सम स्टेट हैज पार्टिकुलर लैंग्वेज. तो जो भी पार्टिकुलर लैंग्वेज आ जाती है लैंग्वेज इज ऑल्सो नोन एज प्रॉपर. जैसे महाराष्ट्र में मराठी बोली जाती है, उड़ीसा में उड़िया बोली जाती है, एक में कहीं कन्नड़ बोली जाती है, कहीं मलयालम बोली जाती है, कहीं तेलुगु होती है, कहीं भोजपुरी होती है, कहीं हिंदी होती है ना, कहीं मगधी होती है, कहीं औधी होती है, अमेरिकन है, फ्रेंच है. तो सारे के सारे लैंग्वेज का नेम क्या हो जाएगा? लैंग्वेज प्रॉपर. और लैंग्वेज रिलेटेड सब्जेक्ट, जो लैंग्वेज रिलेटेड सब्जेक्ट है वो भी क्या हो जाएंगे? जैसे हमारे यहाँ जो सब्जेक्ट है, एक तो है आपके क्लास में सब्जेक्ट है हिंदी है, इंग्लिश है, मे भी संस्कृत है, मे भी उर्दू है. फोर सब्जेक्ट है जो हमारे यहाँ पढ़ाई जाती है. उसके अलावा कुछ सब्जेक्ट बच गए. हम लोग जो स्कूल में पढ़ते हैं उसमें इंग्लिश हिंदी संस्कृत ये सब्जेक्ट है ना, इसके अलावा भी कुछ सब्जेक्ट है. तो वो सब्जेक्ट जैसे मैथ हो गया, साइंस हो गया, हिस्ट्री ज्योग्राफी बायोलॉजी, तो ये कौन सा नाउन हो गया? नहीं, ये हो जाएगी आप सेकंड नाउन. आप ये पढ़ते हैं लैंग्वेज रिलेटेड नहीं है वो. लैंग्वेज रिलेटेड सब्जेक्ट इज नोन एज प्रॉपर. द रेस्ट विल बी एब्स्ट्रैक्ट. अगर आप आपसे पूछेंगे कि ग्रामर क्या है, GRAMMAR, ग्रामर इट इज ऑल्सो एन एब्स्ट्रैक्ट नाउन. ग्रामर क्या है? एब्स्ट्रैक्ट. म्यूजिक भी एक सब्जेक्ट है. म्यूजिक सीखी जाती है कि नहीं? म्यूजिक सीखते हैं स्कूल में? म्यूजिक स्कूल में है आपके? तो म्यूजिक इज ऑल्सो एब्स्ट्रैक्ट नाउन. म्यूजिक क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन. लैंग्वेज रिलेटेड सब्जेक्ट इज नोन एज प्रॉपर. द रेस्ट विकेम. सो मैथमेटिक्स इज अ, फिजिक्स इज अ, बायोलॉजी इज अ, केमिस्ट्री इज अ, हिस्ट्री इज अ, हिस्ट्री जियोग्राफी, दे आर ऑल्सो नोन एज एब्स्ट्रैक्ट नाउन. ओके, या मैथ साइंस ऑल, मैथ इज ऑल्सो एब्स्ट्रैक्ट, साइंस इज ऑल्सो एब्स्ट्रैक्ट. क्लियर? वेयर इज इट गॉन? वेट फॉर अ मिनट. इट हैज अ नेल ना, इसमें छोटी सी कांटी है, चुभ सकती है. ओके, आई होप यू हैव. नेम ऑफ लैंग्वेज, लैंग्वेज रिलेटेड सब्जेक्ट. नेम ऑफ एनी माउंटेन इट इज अ माउंटेन. और यू कैन ऑल्सो राइट पिक्स. डू यू नो द मीनिंग ऑफ पिक्स? पिक चोटी. द हाइएस्ट टिप ऑफ एनी माउंटेन, अ माउंट एवरेस्ट. कंचनजंगा इज ऑल्सो K2 ऑल्सो. नेम ऑफ एनी रिवर, लेक, सी, ओशियन. यू कैन ऑल्सो राइट ग्लेशियर, सी, डेजर्ट, गल्फ, झील, लेक, वाटरफॉल ऑल्सो, जल प्रपात होता है. हाँ, गल्फ, बे, कैनल एट्सेट्रा. ओके, सो नेम ऑफ एनी वाटर बॉडी. हम लोग सिंपली इसको बोल सकते हैं नेम ऑफ एनी वाटर बॉडी इट इज अ प्रॉपर नाउन. है या नहीं है? नेम ऑफ एनी ट्रांसपोर्ट. नेम ऑफ एनी ट्रांसपोर्ट. अब देखिए ट्रांसपोर्ट की बात करते हैं बाबू. ट्रांसपोर्ट में बस क्या है? कॉमन है. बस क्या है? कॉमन. लेकिन बस के जो कंपनी के नेम होते हैं वो क्या होते हैं? बस का नेम होता है नहीं? बस का नेम होता है, ट्रक का नेम होता है, ट्रेन का नेम होता है, एरोप्लेन का नेम होता है.
सो नेम, उसके जो नेम होंगे वो प्रॉपर होंगे. बस कॉमन है, बस के नेम प्रॉपर है. ट्रेन कॉमन है, ट्रेन के नेम. एरोप्लेन कॉमन है, एरोप्लेन के नेम. क्लियर? हमको बस नेम पे ध्यान रखना है. नेम ऑफ एनी न्यूज पेपर मैगजीन, न्यूज पेपर मैगजीन, बुक्स, इट इज, दे आर ऑल प्रॉपर नाउन. ओके, क्लियर? सो देर आर सो मेनी एग्जाम्पल ऑफ प्रॉपर नाउन, वी कांट राइट ऑल. ओके, बट आई हैव गिवन यू फ्यू एग्जाम्पल, इट विल हेल्प यू ऑल आउट. ओके, सो राइट, एंड इफ यू हैव स्टिल सम क्वेश्चन रिलेटेड टू प्रॉपर नाउन मस्ट आस्क. वीक मंथ ईयर, ओके, डे वीक मंथ ईयर, दे आर ऑल नोन एज अ कॉमन नाउन. रिमेंबर वंस अगेन, नेम बॉय कॉमन नाउन, बट नेम ऑफ बॉय प्रॉपर नाउन. गर्ल कॉमन नाउन, नेम ऑफ गर्ल. सो देर आर सेवरल रिलेटिव्स, देर आर सेवरल रिलेटिव्स, सो द रिलेशन इज नोन एज, रिलेशन इज नोन एज कॉमन, बट द नेम ऑफ दैट रिलेटिव इज नोन एज प्रॉपर नाउन. ओके, देर आर सेवरल प्रोफेशन, देर आर सेवरल प्रोफेशन. यहाँ पे बहुत सारे प्रोफेशन है या नहीं? सो डॉक्टर, सो वेन वी से डॉक्टर इट इज अ कॉमन, बट नेम ऑफ डॉक्टर प्रॉपर. टीचर कॉमन, बट नेम ऑफ टीचर, बट टीचर इज कॉमन, बट आई एम प्रॉपर, आई एम प्रॉपर. स्टूडेंट इज कॉमन, बट यू आर प्रॉपर बिकॉज यू हैव अ नेम, यू हैव अ नेम, दैट्स वाई. ओके, डॉक्टर, टीचर, स्टूडेंट एटसेट्रा. सो एवरीथिंग दैट यू आर लुकिंग अराउंड, इट इज नोन एज अ मर्करी और ट्यूबलाइट, ट्यूबलाइट. सो इट इज अ कॉमन नाउन. बॉटल, इट इज अ कॉमन नाउन. व्हाइट बोर्ड, इट इज अ कॉमन नाउन. चेयर, इट इज अ कॉमन नाउन. टेबल, इट इज अ वाटर, वाटर मटेरियल, बिकॉज इट कैन नॉट बी काउंटेड, ओनली वी कैन मेजर इट और बाई विच वी कैन प्रिपेयर समथिंग. मटेरियल नाउन का डिफिनेशन है जिसको हम काउंट नहीं कर सकते हैं और जिसके द्वारा हम कोई चीज बना सकते हैं. With the help of water, we can prepare a lot of things. क्या हम लोग नहीं, हाँ रिसेंट में एब्स्ट्रैक्ट में लेते हैं. जब आपसे कॉन्क्रीट और एब्स्ट्रैक्ट के बारे में पूछेगा तब तब वाटर नहीं कॉन्क्रीट हो जाएगी. सॉरी, वी कैन टच इट ना. अच्छा एब्स्ट्रैक्ट नाउन सिर्फ एब्स्ट्रैक्ट. ओके, नाउ कम टू कलेक्टिव नाउन. नाउ कम टू, डू यू नो कलेक्टिव नाउन? Collective noun. A collective noun is the collection of a collective noun is the collection of is the collection of collection of person, place, animal or thing which is taken together as a whole, which is taken together as a, which is taken together as a, taken together as a whole, as a whole. अब इसमें क्या होता है बाबू, हम लोग बहुत सारे एक ही प्रकार के नाउन के लिए एक वर्ड का यूज करते हैं. बहुत सारे एक ही प्रकार के नाउन के लिए हम क्या करते हैं, एक वर्ड का यूज करते हैं, उसको बोलते हैं कलेक्टिव नाउन. सपोज कीजिए कि अगर हमने क्या देखा, पेपर, हम लोगों ने बुक का कलेक्शन देखा, तो बुक के कलेक्शन के लिए हम एक वर्ड का लाइब्रेरी और फाइल, लाइब्रेरी और फाइल का यूज करते हैं, लाइब्रेरी और फाइल का. अब किसी के बाल बहुत बड़े बड़े हैं तो उसके लिए भी एक यूज किया जाता है. अब कहीं जाते हैं जहाँ घास बहुत होते हैं उसके लिए भी हम लोग इसको बोलते हैं, हम लोग अ लॉक ऑफ हेयर, अ लॉक ऑफ हेयर. अब जैसे इसके बालों को तो हम बोलेंगे लॉक ऑफ हेयर. इस पर एक बुक लिखी गई है बेन जॉनसन के द्वारा, उसका नाम रखा गया द रेप ऑफ लॉक. क्या नाम रखा गया? द रेप ऑफ लॉक. समझ सकते हैं? द रेप ऑफ लॉक. समझ में आ रही है? रेप का मतलब है यहाँ पे वही वाली जो आप समझ रहे हैं. इसमें एक व्यक्ति ने किसी दूसरे के लॉक का मतलब होता है LOC के लॉक. लॉक मीन्स ताला और लॉक मीन्स बाल. तो बाल को बांध के रखना चाहिए, इसलिए इसका नाम रखा गया लॉक. बाल को क्या करना चाहिए? बांध के. बड़े बालों को हमेशा क्या करना चाहिए? बांध के रखना चाहिए. इसलिए इसका नाम क्या रखा गया? लॉक.
अब क्या होता है इसमें रखा गया, रेप ऑफ लॉ का मतलब है इसमें एक मतलब एक लड़की है उसके बालों को काट दी जाती है और इससे समाज में एक अलग प्रकार का युद्ध छिड़ जाता है, इसलिए इसका नाम रखा गया रेप ऑफ लॉ। ठीक, ये एक आयरोनिकल स्टोरी है बेन जॉनसन के द्वारा लिखी गई, इसको छोड़ दीजिए जो आपके जानने की जरूरत नहीं, बट ये जान लीजिए द रेप ऑफ लॉ में लॉ का मतलब है क्या, बाल। क्लियर, बालों का झुंड। तो बाल को क्या करना चाहिए, बांध करके रखना है चाहिए। लेट्स सी सम एग्जाम्पल ऑफ कलेक्टिव नाउन। हम लोग कलेक्टिव नाउन के कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट, अ बंच ऑफ ग्रैप्स, कीज, बंच ऑफ ग्रैप्स, कीज, बनानाज, बनानाज, फ्लावर्स एंड चेरीज। डू यू नो द मीनिंग ऑफ चेरीज? It is a type of fruit, right? Good. A gang of thieves. A gang of thieves or robbers. A gang of thieves or robbers. ध्यान रखेंगे बाबू, जब कॉमन नाउन लिखी जाती है, सॉरी कलेक्टिव नाउन लिखी जाती है, तो इसके पहले आर्टिकल ए और एन आएगी। क्या आएगी आर्टिकल? अकॉर्डिंग टू साउंड, अकॉर्डिंग टू साउंड। उसके बाद यहाँ पे एक कलेक्टिव नाउन का यूज करेंगे, उसके बाद ऑफ का यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? और ये जो दिख रहा है ये कलेक्टिव नाउन नहीं है, ये कॉमन नाउन है और इसका हम पुल्लल बना करके लिखेंगे। ऑलवेज पुल्लल होगी, ओके? जिसका पुल्लल नहीं बन सकता है उसका पुल्लल नहीं बनाएंगे, लेकिन जिसका बन सकता है उसका बना करके लिखेंगे, ओके? यस। मॉल एक पार्टिकुलर क्लोथ के लिए फेमस नहीं है क्या? मॉल पार्टिकुलर, मॉल का मतलब केवल कपड़ा के लिए होता है क्या? नहीं होता। आप लिख सकते हैं मॉल ऑफ थिंग्स लिख सकते हैं, उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, यू कैन राइट, ओके? अ गैंग ऑफ थिप्स और रॉबर, अ फ्लॉक ऑफ सिप एस एच डबल ई पी एंड अ फ्लॉक ऑफ बर्ड्स। अब आप चाहें तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि सर आपने यहाँ सिप लिखा और यहाँ पे बर्ड्स लिखा क्यों? क्योंकि सिप का सिमिलर भी यही है, पुल्लर भी यही है, ओके? अब यहाँ पे केवल आप सिप और बर्ड्स नहीं लिख सकते हैं, और देखिए अ हर्ड ऑफ, यस राइट, अ हर्ड ऑफ एनिमल्स, अ हर्ड ऑफ एनिमल्स। एनिमल के समूह को क्या बोलते हैं? हर्ड। इसमें हम क्या लिख सकते हैं? काउच, बफेलोज, बफेलोज, हॉर्सेस भी लिख सकते हैं आप, हॉर्सेस, एलिफेंट, एलिफेंट्स, डियर, यू कैन ऑल्सो राइट डियर। अब वो डियर को डियर ही लिखेंगे क्योंकि इसकी सुंदर पुल्लल एक होती है। क्लियर? ऑक्सन, ऑक्स का पुल्लल क्या होता है बाबू? ऑक्सन, एटसेट्रा, और भी सारे इसमें हो सकते हैं। अ कॉन्स्टिलेशन, अ कॉन्स्टिलेशन, कॉन्स्टिलेशन और गैलेक्सी ऑफ स्टार्स, स्टार के समूह को कॉन्स्टिलेशन और गैलेक्सी बोलते हैं। गैलेक्सी में बहुत सारे स्टार होते हैं, क्लियर, और कॉन्स्टिलेशन एक, इसमें कुछ स्टार होते हैं जो मिला करके क्या बनाते हैं? एक ऑब्जेक्ट का शेप बनाते हैं, क्लियर। ये इसको बोला जाता है, इसको बोला जाता है मिथिकल। यहाँ पे कॉन्स्टिलेशन का मतलब क्या होता है? मिथिकल फिगर। कौन सा फिगर? मिथिकल, जो हमारे ज़माने में पुराणों में दी रहती है, जो हमारे पुराणों में दी रहती है, वैसे अगर कोई फिगर बनती है तो उसको कॉन्स्टिलेशन कहा जाता है, ओके? नेक्स्ट, अ बंडल ऑफ क्लोथ्स एंड स्टिक, अ बंडल ऑफ क्लोथ्स एंड स्टिक। पर ध्यान रखेंगे ये जो क्लोथ होगी वो अनस्टिच्ड होगी, क्या होगी बाबू? अनस्टिच्ड, जो सिया हुआ नहीं होगा। एक होता है स्टिच क्लॉथ, एक होता है अनस्टिच क्लॉथ। स्टिच मतलब सिया हुआ, जैसे ये जो कपड़ा है, नहीं ऐसा थोड़ी होता, ये जो कपड़ा दिख रही है ये क्या है? स्टिच क्लॉथ है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं कि कपड़ा खरीदते हैं फिर दर्जी के पास जाते हैं, टेलर के पास, वो एक, हाँ एक दो, तो उसको हम बोलते हैं अनस्टिच, और उसको उसके समूह को बंडल कहते हैं क्योंकि वो आता है तो बंडल में ही आते हैं, आता है ना, ओके। लेकिन जो अगर हम खरीद लिए तो उसको बोलते हैं सूट ऑफ,
क्लोथ्स, समझ में आ गई? जो सिला हुआ है वो क्या है? सूट है, अ सूट, एस यू आई टी ई, अ सूट ऑफ रूम्स। देखिए वो सूट का स्पेलिंग चेंज है, ठीक। फर्नीचर, फर्नीचर को हम लोग काउंट नहीं करते, क्लियर। फर्नीचर को हम लोग काउंट नहीं करते, ये अनकाउंटेबल नाउन माना जाता है इंग्लिश में, ओके। इंग्लिश में इस ये जो सूट है ना, इस सूट, ये कलेक्टिव नाउन है, ये क्या है? कलेक्टिव नाउन है, ये कलेक्टिव नाउन के रूप में यूज होगा। और ये सूट का मतलब वही तन सूट, सूट करता है ना, गाना वही वाली सूट है। नेक्स्ट, अ क्वीवर, अ क्वीवर ऑफ एरोज, अ क्वीवर ऑफ। अच्छा आप रामायण और महाभारत देखे हैं तो पीठ पे जो लोग लगाए रहते हैं उसको बोलते हैं क्वीवर, क्या बोलते हैं उसको? क्वीवर, क्या बोलते हैं उसको? क्वीवर। उसमें रखा जाता है एरो, तो एरो के समूह को बोला जाता है क्वीवर, ओके। अ शॉर्ट ऑफ, नहीं नहीं उसको तो उसको तलवार रखा जाता है, उसको तो सीथ बोला जाता है, क्या बोला जाता है? और एक म्यान में एक ही तलवार रहती है, आपको पता होगा कहानी है कि एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती, तो ये कलेक्टिव नाउन नहीं बनेगी। क्या एक म्यान में कितनी तलवारें हैं? नहीं तो दोनों का रख देंगे, दोनों कट के मर जाएगा अंदर ही, इसलिए एक म्यान में एक ही तलवार है, ओके। अ सॉर्ट ऑफ क्लॉथ, ओके, एट फर्स्ट राइट, देन अगेन आई विल गिव यू सम मोर एग्जाम्पल देयर टू टू लर्न फॉर फ्रॉम योर होम, ओके, देन अगेन आई विल स्टार्ट मटेरियल। सो तलवार को किस में रखी जाती है बाबू? मैन को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? सीथ, एस ई ए टी एच, ओके। तलवार को रखी जाती है कहाँ पे बाबू? सीथ में, समझ में आ गई? एक मयान में दो तलवारें नहीं रह सकती, इसलिए ये कलेक्टिव नाउन नहीं होकर के ये कॉमन नाउन हो जाएगी। स्वॉर्ड, ये हो गई सीथ, ये हो गई स्वॉर्ड, ये बाहु का मतलब हो गया धनुष, एरो का मतलब हो गया हुआ तीर। अच्छा भाला का क्या होता है? स्पीयर, स्पीयर मतलब भाला, स्पेड मीन्स स्पेड, स्पेड स्पेड मीन्स कुदाल, स्पेड मीन्स क्या होता है? कुदाल, देखा है ना कुदाल। अच्छा खुरपा, खुरपी का क्या होता है? सॉवेल, एस एच ओ वी एल, एक होता है सॉवेल, एक होती है सिक्कल, हंसुआ, सारे आ गए ना, हाँ सारे औजार आ गए, यहीं पे आप लिख लीजिए चाहिए तो। चलिए बाबू यहाँ पे देखते हैं फिर से, ओके। अ बुके ऑफ फ्लावर, अ बुके ऑफ, अ बुके ऑफ फ्लावर, बुआ इसको बुके पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? हाँ इसमें क्या साइलेंट रहेगा? हाँ ठीक है, इसमें टी साइलेंट रहेगी, ओके। अ पाइल और लाइब्रेरी, लाइब्रेरी ऑफ बुक्स, अ हीप ऑफ, अ हीप ऑफ गार्बेज, अ हीप ऑफ गार्बेज, सैंड, सैंड ऑल्सो, स्टोन ऑल्सो, ओके। व्हाट? स्टोन, मेरे को याद आई थी, मैं कुछ भूल गया क्या? बट अ सीफ ऑफ ग्रेन, अ सीफ ऑफ ग्रेन, अ सोल, एस एच ओ एल, सोल और स्कूल, अ सोल और स्कूल ऑफ फिश। देखो हम फिश का भी पुलर नहीं बनानी है, हाँ बउआ फिश जो है स्कूल में पढ़ती है, ठीक है, फिश कहाँ पढ़ती है? स्कूल में, क्लियर। अ प्राइड ऑफ लायन, अ प्राइड ऑफ लायंस, लायंस के समूह को क्या बोलते हैं बुआ? प्राइड। अ पैक ऑफ, पैक ऑफ लिखे हैं क्या? नहीं। अ पैक ऑफ हाउंड्स, अ पैक ऑफ हाउंड्स, वुल्फ्स, कार्ड्स। देखिए हाउंड जो होती है शिकारी कुत्ता को बोलते हैं, किसको बोलते हैं? शिकारी कुत्ता, यानी कुत्ता को बोलते हैं, कुत्ता के समूह को हम लोग क्या बोलते हैं? हाउंड, हाँ शिकारी कुत्ता, ट्रेंड कुत्ता जो होता है ना उसको। अ लीटर ऑफ, अ लीटर ऑफ पपीज, पपीज जानते हैं, पपीज जानते हैं, पपीज
क्या होता है? कुत्ता का बच्चा। अब किसी के मुंह पे नहीं कह दीजिएगा, ठीक है? नहीं तो फिर ये उल्टा लेना का देना पड़ जाएगा, सामने वाला डंडा लेके खड़े इतने लगेगा कि मेरे को कुत्ता का बच्चा कह रहा है। सो अ लेटर ऑफ पपी मीन्स, वैसे आप चाहें तो इसको एब्यूज करने में, गाली देने में यूज कर सकते हैं, यू आर अ लेटर ऑफ पपीज। ओके, समझ में आ गई? नेक्स्ट, फिश की भी पुल्लल नहीं बनेगी। फिश दो प्रकार से, देखिए ना बुआ, नहीं नहीं फिश हो गई, फिश का फिशेज बनता है, पर ये वो फिशेज होती है जिसको हम लोग खाते हैं, मतलब जिस, देखिए ये समुद्र में जो मछली रहेगी फिश, उसका पुल्लल नहीं बनेगा, इसको जिसको हम पका के खाएंगे उसका बनेगा। नहीं, ये इस फिशेज का मतलब होता है प्लेट की फिशेज, इस फिश का मतलब होता है किसी भी वाटर बॉडी में, तो किसी भी वाटर बॉडी में जो फिश रहेगा उसका पुल्लल नहीं बनेगा, क्योंकि गिन नहीं सकते हैं उसको, समझ में आ रही है ना? हाँ। और ये फिशेज जब हम खाने लगते हैं तो दो पीस तीन पीस फिश खाते हैं ना कभी कभी, तो वो फिशेज हो जाएगी। ओके, ये पीस के रूप में आप यूज कर सकते हैं, क्लियर? अच्छा, और देख लेता हूँ नेक्स्ट। आ स्वार्म, स्वार्म ऑफ बीज, स्वार्म ऑफ बीज एंड एंट्स, एन आर्मी ऑफ सोल्जर और एंट्स ऑल्सो, सोल्जर और एंट्स ऑल्सो, सोल्जर या एंट लिख सकते हैं। अ जूरी ऑफ जजेस, अ जूरी, इसको जूरी कहें, पैनल कहें या बेंच कहें, क्या कहें हुआ? जूरी, पैनल और बेंच ऑफ जजेस, जजेस के समूह को तीन नाम दिए गए, तीन में से कोई एक लिख सकते हैं। ओके, अ ट्रेन ऑफ कैमल, अ ट्रेन ऑफ कैमल्स के समूह को क्या बोलते हैं? ट्रेन बोलते हैं। अ क्रू ऑफ सेलर्स, इसको लिखा जा रहा है। ओके, फिर से लिख दो, लिखिए, पहला हो गई स्वर्ड, सीथ, बाउ, एरो, आर्मर। ओके, आर्मर हो गया एक, आर्मर का मतलब होता है कवच, एक और होता, रुक जाइए, एक हो गई आर्मर और एक भूल गया मैं, ठीक है, एक हो गई स्पीयर, एक हो गई स्पेड, एक हो गई सोवेल, एक हो गई सिकल, खुरपी का मतलब खुरपी ही होता है, पता है? स्वॉर्ड का मतलब क्या होता है? वह तलवार। सीत का मतलब मयान। बाहु का मतलब धनुष। किसका मतलब हुआ होगा? तीर। आरजेडी का साइन है यार, ठीक है? आर्मर मिस क्या हो गया हुआ? कवच। क्या हो गया हुआ? कवच। स्पीयर मिस हो गई हुआ भाला। क्या हो गया हुआ? भाला। स्पेड मिस हो गई हुआ कुदाल। सोवेल ये भी एक प्रकार का कुदाल होता है, जो उससे लेकिन ऐसे उठाने में यूज किया जाता है, देखें घर बनाने के समय इसका यूज किया, हाँ, गिट्टी को उठाने में, तो ये भी एक प्रकार का क्या होता हुआ? कुदाल ही होता है। और सिकल का मतलब क्या होता हुआ? हसिए। क्या बोलते हैं इसको? बोलते हैं हसिया। खुरपी का क्या हो गया खुरपी। और ये है हुआ हैमर। क्या हुआ? हैमर मीन्स हथौड़ा। हम लोग एक फिल्म देखे थे बचपन में, छोटे बच्चे थे, तो 6-7 बजे मूवी शुरू हो जाती थी, तो हम लोग मूवी देखने बैठ जाते थे, हाँ। जब पढ़ने का समय था तो हमारे गांव में एक टीचर थे, तो पढ़ने के समय क्या लगा देते थे, जैसे ही हम लोग पढ़ने जाते थे तो टेलीविज़न चला देते थे, सारे बच्चे जा करके टेलीविज़न देखने लगते थे, 8-9 बजे तक टेलीविज़न देखते थे। अब 9 बजे पढ़ाई, हाँ, गाँव में जो एक टीचर थे ना, तो उसका काम था बच्चों को बिगाड़ना, पढ़ाना नहीं, तो जैसे ही बच्चों का पढ़ने का समय था टेलीविज़न चल जाते थे, 6 से लेकर 9 बजे तक सारे बच्चे को वो देखने देता था, क्योंकि 6 से 9 पढ़ने का समय था। अब उसके बाद तो खाने और सोने का समय है, उसके बाद वो भूत वाली मूवी लगा देता था, तो हम लोग भाग जाते थे। तो उसी में एक एक्टिंग थी, जानकी दास हथौड़ी मिलेगा, जानकी दास हथौड़ी मिलेगा, हैमर मीन्स हथौड़ी, नीचे लिख करके आता था हैमर, क्या आता था? हैमर। चलिए, इतना आपके लिए क्या हो जाएगी? कलेक्टिव नाउन में काफ़ी हो जाएगी। मटेरियल हम पढ़ा दूँ? ओके, इसको इरेज करें बाबू।
मटेरियल नाउन पढ़ा देता हूँ, एब्स्ट्रैक्ट नाउन का डिफिनेशन बता देता हूँ, कुछ एग्जांपल बता देता हूँ, ओके। वैसे एब्स्ट्रैक्ट नाउन में आपको मोर देन 100 वर्ड्स पढ़ने हैं, कितने हंड्रेड्स वर्ड पढ़ने हैं, क्या आप याद कर पाएंगे? वैसे मैं 4 और 5 के बच्चे को सारे याद करा के रखा हुआ हूँ, पीट पीट के धो धो के सबको याद करवा के रखे हैं, क्योंकि एग्जाम में खूब पूछी जाती है, ओके। मटेरियल नाउन, मटेरियल नाउन, यू कैन राइट अ नाउन दैट कैन, दैट कैन नॉट बी काउंटेड, दैट कैन नॉट बी काउंटेड, बट वेड और मेजर्ड, बट वेड और मेजर्ड, एक नाउन जिसको हम लोग काउंट नहीं कर सकते हैं, लेकिन उसको क्या कर सकते हैं, वे मतलब नाप सकते हैं, मेजर मतलब तौल सकते हैं, जिसको माप सकते हैं या तौल सकते हैं उसको हम बोलते हैं मटेरियल नाउन। इसके रिसेंट डिफिनेशन भी है, एक डिफिनेशन और देख लीजिएगा, अ नाउन बाय विच Something is made or prepared. ऐसा चीज़ है जिसके द्वारा हम लोग क्या कर सकते हैं, वो है कोई चीज़ बना सकते हैं, कोई चीज़ तैयार कर सकते हैं। जैसे इसी पानी के सहायता से, इस पानी के सहायता से हम बहुत सारी चीज़ों को बना सकते हैं कि नहीं, बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, प्लास्टिक से भी बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, इसमें लगी है सैंड, सैंड से भी बहुत सारी चीज़ें बनती है, स्टोन से भी बहुत सारी चीज़ें बनती है, सीमेंट से भी बहुत सारी चीज़ें बनती है, एयर से भी बहुत सारी चीज़ें बनती है, मिल्क से भी बहुत सारी चीज़ें बनती है, और खाने पीने की जितनी चीज़ें हैं सारे के सारे मटेरियल हैं, खाने पीने की जितनी चीज़ें हैं सारे के सारे मटेरियल हैं, क्योंकि उनसे कोई ना कोई चीज़ बनाई जाती है, ठीक है, समझ में आ रही हुआ? अ नाउन बाय विच समथिंग इज मेड और प्रिपेयर्ड, उसको एग्जाम्पल देखेंगे इसका, मिल्क, और मिल्क से क्या बनती है, घी, कर्ड, स्वीट, सब क्या है बाबू, ये सब प्लुरल है, ओके, सॉरी, ये मटेरियल है, और मटेरियल नाउन ऑलवेज सिंगुलर होती है, मटेरियल नाउन ऑलवेज क्या होती है बाबू, इसका प्लुरल नहीं बनानी है, ऑलवेज सिंगुलर, इसका प्लुरल नहीं बनेगा, ऑलवेज सिंगुलर मीन्स इसका प्लुरल नहीं बनेगा। वुड, वुड क्या है बाबू आपका, वुड, वुड क्या है, वुड मटेरियल नाउन है, क्योंकि वुड से ना ये सब चीज़ें बनी हुई है, ना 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 ना, वुड को नहीं गिन सकते, वुड से बने हुए चीज़ों को गिन सकते हैं, लकड़ी को नहीं गिन सकते, नहीं नहीं लकड़ी को नहीं गिन सकते, लकड़ी से बने चीज़ों को गिन सकते हैं, लकड़ी को मेजर किया जाता है कि हाँ इस आकार का है, सही बात है, वुड है बाबू। पेपर, पेपर जानते हैं, पेपर, न्यूज पेपर को गिन सकते हैं, पेपर को नहीं गिनेंगे, न्यूज को भी नहीं गिनेंगे, ये पेपर, हाँ आप वो पेपर नहीं, वो पेज है, आप ध्यान रखिए ना, पेपर नहीं है वो पेज है, वो पेपर से बना हुआ है, पेपर से क्या हुआ है, बना हुआ है, मिल्क, घी, कर्ड, स्वीट, वुड, पेपर, वाटर, राइस, पेडी, पैडी एट्सेट्रा, ओके, ध्यान रहेगी बुआ, ओके। इसमें आप चाहे तो गोल्ड, सिल्वर ये सब भी लिख सकते हैं, गोल्ड, सिल्वर एट्सेट्रा। नाउ द लास्ट, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, डू यू नो द डिफिनेशन ऑफ एब्स्ट्रैक्ट नाउन, अ नाउन दैट शोज आइडिया, दैट शोज आइडियाज, फीलिंग, इमोशन और स्टेट, और स्टेट, ओके, इज कॉल्ड, इज कॉल्ड व्हाट, इज कॉल्ड एन एब्स्ट्रैक्ट नाउन, इज कॉल्ड एन एब्स्ट्रैक्ट नाउन, क्लियर अब हुआ, चलिए। तो अब इसमें से भी कुछ एग्जांपल बताऊं, टाइम अलाउ कर रही है, देखिए तो, ओके, 5 मिनट सफिशियंट है, इसको इसको इरेज करें, इस पूरे पार्ट को, पूरा बोर्ड इरेज कर दे, वेरी गुड, तब तो हमने एक्सेस आपको एब्स्ट्रैक्ट नाउन लिख दूंगा आज।
अच्छा तो अब इसको ले जाके कहाँ रख देनी है, सेल्फ में, पढ़ने उठने नहीं है, ठीक। पढ़ने से बुद्धि घटती है, क्या होती है पढ़ने से, हाँ तो पढ़ना है कि नहीं इसको, नहीं पढ़ना है ना, इसको स्टडी कर लेनी है। ओके, आपको हम कहना कि बहुत ऐसी चीज़ है, हमारी क्षमता का पता कब चलता है, जब हमसे कोई सवाल पूछे और हम किसी से सवाल पूछें, तभी हमारी क्षमता का पता चलता है। हम क्या जानते हैं बुआ, हम अपने सब्जेक्ट के बारे में तब तक पता नहीं चलेगा जब तक कि जब तक कोई हमसे कुछ पूछे नहीं, समझ में आ रही है। जैसे अब यहाँ पहला दिन आए थे तो हम यहाँ के बच्चों से पूछे कि ट्वेल्थ का स्पेलिंग बताइए, किसका, क्या बच्चे स्पेलिंग बताएं, नहीं ना बताएं, यही क्षमता है उनकी, क्या है, यही उनकी क्षमता है। हम आपके टीचर हैं, ये हमने आपसे पूछा, समझिए मम्मी पापा के सामने कोई टीचर अगर आपसे ये स्पेलिंग पूछ दे तो क्या होता, सारा CBSE का पढ़ाई तो चला जाता जीरो में ना, पापा भी बैठ के कहीं कोने में गाली दे रहे होते CBSE स्कूल को कि पता नहीं क्या पढ़ाता, कि बच्चों को मेरे को ट्वेल्थ का स्पेलिंग नहीं आता। तो क्या है, आपकी क्षमता इस पर निर्भर करेगी कि आप सीखते कितना है। जब कोई व्यक्ति पूछे अगर आप उसका जवाब बताते हैं तो आपको बड़ी खुशी मिलेगी। कोई व्यक्ति सडन पूछता है ना तो एक प्रकार का एग्जाम है, क्या है, एग्जाम, आप उसमें पास कर गया तो बड़ी खुशी मिलती है। तो इसलिए आप इसको प्रिपेयर करके, इसमें बहुत ऐसी चीज़ है जो आपको बहुत हेल्पफुल होंगी। चलिए एब्स्ट्रैक्ट नाउन देखते हैं। जैसे अब एक वर्ड है नो, इधर हम लिखते हैं बाबू वर्ड्स, क्या लिखते हैं, और इधर क्या रहेगी, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, क्लियर। तो चलिए नो का बताइए, तो नो से क्या बनेगी, नो से एब्स्ट्रैक्ट क्या बनेगी, नॉलेज, क्या बनेगी, क्या लाफ से क्या बनेगी, लाफ से लाफ्टर, देखिए ये सब जानना है कि नहीं जानना है, लाफ से क्या बनना है, लाफ्टर, बिल्कुल बन सकता है, इन्फॉर्म से इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्म से इन्फॉर्मेशन, एम्प्लाई से बताइए तो हुआ, एम्प्लाई से, एम्प्लाई से एम्प्लॉयमेंट, क्या बनेगी बुआ, एम्प्लॉयमेंट, क्या बनेगी, ध्यान रखिएगा बुआ, अगर लिखिएगा एम्प्लॉय, क्या लिखिएगा, तो यह बन जाएगी कॉमन नाउन, क्या बनेगी, यह है कॉमन नाउन, ठीक है। एम्प्लॉय का मतलब काम करने वाले लोग, एम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है रोजगार, तो अगर एम्प्लॉयमेंट है तो इससे अनएम्प्लॉयमेंट भी तो बनेगा ना, एम्प्लॉयमेंट से अनएम्प्लॉयमेंट भी बनेगा, यहाँ पे अगर चाहें तो आप अनएम्प्लॉयमेंट भी लिख सकते हैं, क्लियर है। नेक्स्ट आपका हम क्या बता दें, मूव से क्या बनेगा बुआ, मूव से मूवमेंट, मूवमेंट, और इससे मोशन भी बनती है, पता था कि नहीं पता था, वो वर्ड पता था इससे बनता है, ये नहीं पता था, अच्छा ठीक है। बर्न से क्या बनता है पता है, बर्न से बनती है ब्रांड, क्या बनती है बुआ, ब्रांड तो पता था लेकिन बर्न से पड़ती है बनता है ये पता है नहीं था। एक अब हुआ फीड, क्या है, और फीड से बनती है फूड, ये दोनों पता है लेकिन ये एक दूसरे से बनती है पता है नहीं है। STAL स्टील, स्टील से बनती है हुआ स्टूल, ये भी दोनों पता है लेकिन ये एक दूसरे से बनती है पता नहीं है, समझ में आ रही कि नहीं। हाँ बुआ 10 मिनट में पहुँच जाएंगे, ठीक है, क्लास छूट गई है, पहुँच जाएंगे 10 मिनट में। स्टील से क्या बनती हुआ स्टोल, अच्छा हाँ स्टोल मतलब चुराना, जैसे कि अगर हाँ स्टील से बनती है बुआ, जैसे कि आपने कोई परफॉर्मेंस किया है, जैसे 10 व्यक्ति में से कोई एक व्यक्ति परफॉर्मेंस किया, कोई एक व्यक्ति जीतता है, तो इसको क्या कहा जाता है, यू स्टोल द शो, तुमने क्या किया, शो जीत लिया, तो वो स्टील से ही बनती है सबको, हाँ तो स्टील बउआ, ये आप ये वाला स्टॉल नहीं समझे, ये स्टॉल है जो दुकान के रूप में यूज किया जाता है, दुकान वाला ये है स्टॉल, ये स्टॉल का मतलब होता है जीतना, सबका ध्यान जीतना या सबका नजर चुराना, इस स्टील का मतलब चोरी करना, तो ये क्या करता है ना, सबका ध्यान चोरी कर लेता है, यानी सबका ध्यान जीतना, ठीक, ध्यान जीतना पॉजिटिव वर्ड है, स्टील निगेटिव वर्ड है। नेक्स्ट बुआ अराइव से क्या बनती है पता है, अराइवल, ये तो पता है, चलिए अराइव से बनती है अराइवल, अच्छा ये बताइए डिपार्ट से क्या बनती है,
डिपार्ट से दो बनती है, एक तो बन जाएगी वो आपका डिपार्चर और एक बन जाएगा डिपार्टमेंट। क्या बनेगा? डिपार्टमेंट। ठीक है, कितना ही लिखिए, नेक्स्ट जो है अगले क्लासेस में आपको लिखा दिए जाएंगे। एब्स्ट्रैक्ट नाउन खत्म हो जाएंगे, नेक्स्ट क्लासेस में आपको काउंटेबल अनकाउंटेबल पढ़ाएंगे। काउंटेबल में आपको हम सिंगुलर और प्लुरल भी पढ़ाएंगे। नाउन में नंबर पढ़ाने के बाद आपको जेंडर भी पढ़ाई जाएगी और केस भी पढ़ाई जाएगी, लेकिन जेंडर और केस एक दिन पढ़ाई जाएगी, उसके लिए दो अलग अलग दिन यूज नहीं किए जाएंगे। ठीक, दैट्स ऑल फॉर टुडे, वी विल सी सून इन द नेक्स्ट क्लास।